मानसा जिले के पिंड अनूपगढ़ के बरसात के पानी भरन कारण किसानों की सैकड़े एकड़ फसल पानी के डूब गई है। किसानों का कहना है कि मीह और संगरूर जिले तो ड्रेन का पानी जिथे जमा हो गया पर पानी की निकासी ना होने कारण सैकड़े एकड़ फसल बर्बाद हो चुकी है। उन्होंने कहा कि हर बार फसल तबाह हो जाती है पर प्रशासन से सरकार इन वालों कोई ध्यान नहीं दिता। उन्होंने कहा कि जेकर उन्हें हल ना किया तो सड़क जाम करेंगे। पिंड अनूपगढ़ से जोगा ने जी बधेरा कणियों पानी संगरूर कणियों इधरों सारे पिंड कट्ठा हो के पानी अनूपगढ़ की धरती से जोगे की धरती से वध खड़ रहा क्योंकि नाला मूहरों रुकया पाया। नाला एक ये जोगे का बंदा सीगा उन्हें केस कुछ करया सी केस पता नहीं वो जितया पता नहीं ना उस बाद नाला बंद करता हो किला बाहन का डेढ़ किला बाहन पानी पानी तो हूँ फिर गाह कितों जाना सी नाला ही बंद करता जी इन्हें वो नाला कढ़िया जाए जी नाले का विकास किया जाए तो पानी आप जब गाह तुरजूगा जी। ये 6-7 साल हो गए जी इतने फसल मरदियां आए बारे सावण के मतलब कि आ टाइम के मक्की बाजरा जवार जिन्ना भी ला लो नरमा वगैरह जीरी तो सूँ विखा ही दी जी इतने जीरी का 1-2 दिन से खत्म हो जानी है क्योंकि पानी 3-4 फुट उच्चा होया खड़ा जी पानी पानी हूँ ये गाह जाके लग भी गया रुक भी गया गाह निकलता भी है नहीं मीह कारण जो मीह हूँ गाह होर वधदा जी गाह वध तो वध वधी गया मीह तो उदू भी वध नुकसान होगा यार पिंड दे विच पानी वड़ूगा पिंड दे विच हुण ना निकल नूं थां किसे पासे अगे तां पहला गल सी इह बाले चिर दी उदों नाला कढ़ाया सीगा सरकार ने यह उदों वधिया हो गया सीगा वी जद ने धन्नवाद कीता सी वी जल साडा पाणी निकल लग गया सी फसलां होण लग गईआं सीगीआं जी। हुण फिर उही गल हो गई जी इह हुण इह मान साहब नूं CMO साहब नूं बेनती है जी हथ बन्न के वी इह साडी सार लैण आ के ना कोई इत्थे महकमा आया जी ना कोई SHO आया ना कोई कोई पंजाब पुलिस का बंदा आया किसी ने सुनवाई नहीं सुनी अज 4 दिन हो गए सानू फिरदियां नू आ थोड़े सामने सारिया ने फिरदे ने बेचारे ना रोटी ना चाह पानी तड़की स्नेही आ जाते हैं फसलां देख लेंदे ने बेसहारा होकर मुड़ जाते कीता जाए नाले का सीधी से कढ़वाया जाए ਜਾਂ ਕੋਈ ਟੂ ਵੈਲ ਵਗੈਰੇ ਲਵਾਏ ਜਾਣ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਦੀ ਖਪਤ ਥੱਲੇ ਹੋ ਜਾਵੇ ਨਾ ਪਾਣੀ ਖਰਾਬ ਹੋ ਸਕੇ ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੱਡੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੀ ਵਧੀਆ ਨੇ ਜੀ ਇਹ 5-4 ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਾਂਗੇ ਜੀ ਸਰਕਾਰ ਦੋਨਾਂ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਲਗਭਗ 80-80 ਕਿੱਲੇ 75-75 ਕਿੱਲੇ 150 ਦੇ ਕਰੀਬ ਸਾਡੀ ਫਸਲ ਸੜ ਕੇ ਤਬਾਹ ਹੋ ਗਈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਪਸ਼ੂਆਂ ਦਾ ਹਰਾ ਚਾਰਾ ਵੀ ਸੀ ਅਤੇ ਝੋਨਾ ਵੀ ਸੀ ਨਰਮਾ ਵੀ ਸੀ ਉਹ ਜਮ੍ਹਾਂ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ 3.5 ਫੁੱਟ ਦੇ ਲਗਭਗ ਪਾਣੀ ਇੱਥੇ ਜਮ੍ਹਾਂ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਇਹ ਪਾਣੀ ਆ ਜਿਹੜਾ ਸੰਗਰੂਰ ਅਤੇ ਲੌਂਗੋਵਾਲ ਤੋਂ ਡਰੇਨ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਆ ਸੰਗਰੂਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦਾ ਅਤੇ ਬਰਨਾਲੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦਾ ਪਾਣੀ ਆ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਮੂਹਰੇ ਡਰੇਨ ਬਲੋਕ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਕਾਰਨ 2 ਏਕੜ ਰੁਕੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜੋ ਕਿਸੇ ਕਿਸਾਨ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਆਪਦੀ ਖੇਤੀ ਕਰਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤੀ ਉਹ 'ਤੇ ਉਹ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਆ ਉਹਦੀ ਮਿਹਨਤੀ ਕਰਾਈ ਸੀ ਸਾਡੇ ਨਗਰ ਨੇ ਪੈਸੇ ਇਕੱਠੇ ਕਰਕੇ ਆਪਦੇ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੇ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਉਹਦੀ ਅਸੀਂ ਨਿਸ਼ਾਨਦੇਹੀ ਕਰਾ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਤੋਂ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਸੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਫੰਡ ਨਹੀਂ ਪਾ ਰਹੀ ਇਹ 8 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਕੰਮ ਲੰਕ ਰਿਹਾ ਸਾਡਾ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ 1986 'ਚ ਨਿਕਲੀ ਹੋਈ ਡਰੇਨ ਲਗਭਗ 1986-88 ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਇਹ ਨਿਕਲੀ ਆ ਸੇਮ ਸੀ ਉਦੋਂ ਵੀ ਇੱਥੇ ਇੰਨਾ ਇੰਨਾ ਪਾਣੀ ਸੀ ਉਹ ਸਾਰਾ ਇਹ ਲੈ ਗਈ ਸੀ ਇਹ ਰੱਲੇ ਨਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਟਲਾ ਬ੍ਰਾਂਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਆ ਸਾਰਾ ਪਾਣੀ ਇਹਨੇ ਅਸੀਂ ਬਾਹੀਯੋਗ ਧਰਤੀ ਕਰਤੀ ਸੀ ਅਤੇ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਉਸ ਟਾਈਮ ਦੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਪਿਓ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਦਾਦਿਆਂ ਨੇ ਧੰਨਵਾਦ ਕੀਤਾ ਸੀ ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿੰਨੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਆਈਆਂ ਇਹ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈ ਕਿਸੇ ਜਾਂ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਸਰਕਾਰ ਨਾ ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਬਾਂਹ ਨਹੀਂ ਫੜੀ ਅਤੇ ਉਹ 2 ਕਿੱਲੇ ਵੀ ਡਰੇਨ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਕੱਢੀ ਨਹੀਂ ਗਈ ਜਿਹੜੀ ਸੰਗਰੂਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਮਾਨਸਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਰੇਨ ਇੱਕ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕੱਢੀ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਉਹਦੀ ਸਫਾਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਇਹ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੀ ਇੰਨੀ ਨਾਕਾਮੀ ਰਹੀ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਆਸ ਸੀ ਕਿ ਆਮ ਆਦਮੀ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਆਈ ਹੈ ਸਾਡੀ ਬਾਂਹ ਫੜੂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਸਾਡੀ ਬਾਂਹ ਨਹੀਂ ਫੜੀ ਇਹ ਉਦੋਂ ਵੀ ਨਾਕਾਮੀ ਸਰਕਾਰ ਸਾਬਤ ਹੋਈ ਹੈ ਕਿ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ CM ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਹਲਕੇ ਦਾ ਪਾਣੀ ਜਿੱਥੋਂ MP ਰਹੇ 2 ਵਾਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਾਣੀ ਆ ਕੇ ਸਾਡੀਆਂ ਫਸਲਾਂ ਨੂੰ ਤਬਾਹ ਕਰਦਾ ਸਾਡੇ ਅੱਜ ਸਾਡੀਆਂ ਫਸਲਾਂ ਦੇ ਕਾਤਲ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਪੰਜਾਬ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਲਕੇ ਦੇ ਪਾਣੀ ਨੇ ਆ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਤਬਾਹ ਕੀਤਾ ਸਾਨੂੰ ਉਜਾੜਿਆ ਸਾਡੇ ਜਵਾਕਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹਾਂ ਦੀ ਰੋਟੀ ਖੋਹੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਪਸ਼ੂਆਂ ਦੇ ਅਣਬੋਲ ਧੰਨ ਦੇ ਮੂੰਹ 'ਚੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹਰਾ ਚਾਰਾ ਖਾਧਾ ਉਹ ਸਾਡਾ ਕਾਤਲ ਜੇ ਸਾਡੇ ਪਸ਼ੂ ਮਰਦੇ ਆ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੁੰਦਾ ਅਸੀਂ ਖੁਦਕਸ਼ੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਕਿਸਾਨ ਖੁਦਕਸ਼ੀ ਕਰਦਾ ਭਰਾ ਤਾਂ ਉਹ ਸਾਡਾ ਕਾਤਲ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਹਲਕੇ ਦੇ ਪਾਣੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਉਜਾੜ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਗੱਲ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਜਾਊ ਜੇ ਪਾਣੀ ਹੋਰ ਆਉਂਦਾ ਪਾਣੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਭਾਵੇਂ ਇਹਨੂੰ ਲੈਬ ਦਿਖਾਓ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦਿਖਾਓ ਇਹਦੀਆਂ ਜੇ ਹੋਰ ਪਾਣੀ ਆਉਂਦਾ ਸਾਡੇ ਨਗਰ ਦਾ ਅਨੂਪਗੜ੍ਹ ਦਾ ਅਸੀਂ 900 ਦੇ ਕਰੀਬ ਵੋਟ ਹੈ ਉਹ
ढाई ढेरी होजू तबाह होजू उहदे विच पाणी बढ़ूगा। एक घंटे के अंदर दो घंटे अंदर जो कोई बारिश आउंदी है ये पानी ने आके पिंड नूं ढह ढेरी कर देना, साडा इत्थे कख भी नहीं रहना, असी उजड़ जावांगे। इस करके असी सीएम साहब नूं बेनती है ते चैलेंज भी करते हैं, कोई डर नहीं सानू, चाहे वह मुख्यमंत्री है पंजाब का तो साढ़े गल से आ जा आरा धरी कड़ा, चाहे वह आपके हल्के पानी नूं बंद करे तो इतने साढ़े पानी ना आने दे, असी मान लाँगे, असी आपके पानी का प्रबंध कर लाँगे, असी आपके खर्चे ते बोर कर लाँगे, साढ़े कोई बोरवैल करे जो साडा इस पानी का हल करे, जो उन्हें आपके हल्के का पानी सानू तोरना, साडा कातल बनया होया, सानू मारन ते तुलिया होया, उसनू असी बेनती नहीं चैलेंज करते हैं। मुख्यमंत्री साहब तुसी आपदी इस कुर्ती ते ओ नींद सुते हो कि साडी थोनू सारी नहीं, असी भी इतों उन्हां दा एमएलए जिता के तुरे है ते सब तो वध वोटां ते जिता के तुरे है, उन्होंने साडे नाल धोखा किया मुख्यमंत्री ने, ये बड़ा फरेब है, साडे एमएलए की भी नहीं सुनवाई, साडे मंत्री की भी नहीं सुनवाई, निर्दोष मंत्री भी साडा टंग के रखता, साडे मानसा नूं उन्हें मारिया लताड़िया है, जदों साडे उन्हें मंत्री नूं भी मारता, मंत्री नूं पद तो ला के जेल दिखाती, साडे वास्ते एदू बड़ा कुछ भी नहीं, वो साडा कातल है, इस गल का जिम्मेवार है। कोई अधिकारी साडे कोल, एक पटवारी वह भी साडी फोन कॉल ते आया जिहड़ा साडे हलका टू रला का पटवारी है बूटा सिंह, असी साडी पंचायत ने सद्या, वो साढ़े इतने गेड़ा मार के गया, उदू गां इन्हों का कोई SHO कोई इन्हों का मुख अफसर किसी तरह का कोई तहसीलदार गैड अफसर कोई नहीं पहुंचे, इन्हों के प्रशासन के हथ खड़े SDO ना, मेरी फोन पर गल हुई है, वह कहता भी अगले मीह वेले हल कर देंगे, अगला मीह किने देखा साड़ी फसल, दिखाओ माड़ा जी अमरजीत, एडी एडी फसल सी जी साड़ी आ सड़के आ देख लो तबाह हो चुकी है, यदा गल दे कंडे आ गई, ये गल चुकी है, इन्हें कल तक खत्म हो जाना बस जी, झोना नरमा ते मक्की ते ज्वार कंडे दा सारे नुकसान हो गया जी, की बारी बारी दसी गई सरकार कि देख ही नहीं रही, ये भगवंत मान अकाली कांग्रेस की सरकार ने तो कहता सी भी इन्हों पहला नहीं ये नाले साफ करने तो हूँ इनू कि दिसे जी, आप भी वेखे दूजे विखा औखा हों, हूँ जो आप आ गई कुर्सी हूँ आप उत्थे बह गया मौज ना, दूजे की भी हूँ खबरसार ले कितने हूँ कितने कोई बयान भी नहीं दिता हड़ां बारे नाले की सफाई बारे, साडे SDO कहिंदे साहब कहिंदे DC साहब कहिंदे सानू फंड नहीं आया, हुण फंड असीं देईए जे अज असीं आप कट्ठे करके कढ़दे आं सानू फिर नाल प्रशासन तां भेज दें पुलिस भेज दें, SDO आ जाए ड्रेन महकमे वाला जाइए आ जाए वो साडा नाला साफ तां करवा देण, नहीं पैसे देने तां आप आ जाण, इत्थे साडे कोई आ के पहुंचे ही नहीं है, की मंग करदे आ, मंग प्रशासन की करदे आ जी वी साडा नहीं आप करना तां घटा देण, जां इत्थे रीचार्ज होऊगा होर पाणी धरती दा कहिंदे थल्ले गया थल्ले गया, 5-4 बोर कर देण, वह भी मंग करते हैं भी बोर ही कर दें जी नहीं नाला कढ़ा सकते, होर असी मंगे तो ज़्यादा की करते हैं जी, मंत्री है की कह सकते हैं, जे मेरे बारे का मर गया भाई फिर यही जिम्मेवार, क्या मौका देख लिया जी, असं सारा इधर रूपगढ़ का रकबा इधर ये जोगे का रकबा मौका देख लिया पटवारी साहब नाल ने, तो यह असं मौके से रिपोर्ट भेजते हैं जो पानी का सुकन के उत्ते होया जी, असं मौका देख के नुकसान का वेरवा भेज सर, किसानों को पहला मुआवजा इतने सर इन्हें वैसे मैं तो इतने हमी है दस जो कुछ योग से वैसे दिता गया नरमे का मुआवजा, नरमे का नहीं सर पानी ना जी बर्बाद हुई है, सू हले नहीं पानी बारे नहीं सू कुछ पर। मानसा तो ब्यूरो रिपोर्ट, वधेरे खबरां लई तुसी देखदे रहो अजीत वैब TV। देश दुनिया दीआं ताज़ा खबरां दे लई हुणे प्ले स्टोर तो डाउनलोड करो पंजाब दी आवाज़ अजीत न्यूज ऐप, हुण तुहाडा अपना अजीत हर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म दे उत्ते उपलब्ध है, फेसबुक दे उत्ते हुणे लाइक ते फॉलो करो अजीत दा ऑफिशियल पेज डेली अजीत, ते हाँ नाल ही दोस्तां नूं पेज लाइक करन दे लई इनवाइट करना ना भुलना, इन्ना ही नहीं हिंदी दे विच खबरां वास्ते लाइक ते फॉलो करो साडा फेसबुक पेज अजीत समाचार हिंदी, यूट्यूब दे उत्ते वीडियो खबरां देखण दे लई हुणे सबसक्राइब करो अजीत दा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल अजीत वैब TV, तुहाडा अपना अजीत हुण ट्विटर ते इंस्टाग्राम दे उत्ते भी उपलब्ध है, ट्विटर दे उत्ते खबरां दे लई फॉलो करो डेली अजीत ते इंस्टाग्राम दे उत्ते खबरां दे नाल नाल वीडियो देखण दे लई फॉलो करो ब्लू टिक वाला साडा ऑफिशियल चैनल डेली अजीत, इन्ना ही नहीं अजीत दे वीडियो हुण तुसीं एप्पल TV दे उत्ते भी वेख सकदे हो, ते नाल ही अजीत अखबार दा डिजिटल एडिशन पढ़न दे लई डाउनलोड करो अजीत ई-पेपर ऐप, तुहाडा अपना भरोसेयोग चैनल, तुहाडी अपनी आवाज़, पंजाब दी आवाज़ अजीत।